काफ़ी रहेगी। उसको देखते हुए रेलवे ने जो रेगुलर हमेशा हर अमावस्या पर 4 ट्रेनें चलती थी स्पेशल, मेला स्पेशल, 2 झांसी से चलती थी, एक कानपुर से और एक जो झांसी से बांदा आती थी उसको यहाँ तक एक्सटेंशन करेंगे, 4 गाड़ी है। इस बार भीड़ काफ़ी रहेगी, तो उसको जो है 2-3 गाड़ी और बढ़ाने के लिए आश्वासन दिया है कि और बढ़ा देंगे, पर्याप्त गाड़ी रहेगी जिससे यात्रियों को परेशानी नहीं हो। इस विषय में डीएम साहब भी काफ़ी प्रयासरत हैं, हमारे रेलवे अधिकारी भी इस पर प्रयासरत हैं कि यहाँ यात्रियों के जाने आने के लिए जो है पर्याप्त ट्रेनें रहें, जिससे कि जो है परेशानी नहीं। बांदा से लेकर बैनपुरवा के बीच में जो है इसका बुंदेलखंड का हर स्टेशन पर कर दिया है, और महाकौशल बैनपुरवा हो गया है, करवी में है, श्रीरामपुर में है, ये इस तरह से 3-4 स्टेशनों पर महाकौशल का भी बढ़ा दिया गया स्टाफ। मेला की सुरक्षा व्यवस्था के लिए हमने जो है गैर अनुभागों से फोर्स मांगा है, तो वहाँ से कुछ फोर्स उपलब्ध हो चुका है। उस समय हमने 120 लोगों की मांग की थी, उसमें से 10 उप निरीक्षक और 9 महिला कांस्टेबल और 80 आरक्षी हम लोगों को उपलब्ध हुए हैं। तो उसमें से 20 सिपाही जो है हमने शिवरामपुर में लगा रखे हैं, 20 सिपाही 1 उप निरीक्षक और 20 सिपाही 1 उप निरीक्षक प्लस 1 हेड कांस्टेबल जो है हमने भरतपुर में लगा रखा है। शेष फोर्स का आवंटन जो है हमने थाना स्थानीय के लिए रखा है, जो रेलवे स्टेशन करवे पर ड्यूटी करेंगे, और ये ड्यूटियाँ 2 शिफ्ट में हैं, रात और दिन। दोनों शिफ्टों में जो है बराबर आरक्षी व उपनिरीक्षक डिवाइड किए गए हैं, प्लस साथ में महिला भी ड्यूटी हेतु लगाई गई हैं। वो विभिन्न स्थलों पर जो है ड्यूटी में तैनात किए जाएंगे। जैसे आपकी सर्कुलेटिंग एरिया है वहाँ अलग डिवाइड किया गया है, प्लेटफार्म है वहाँ अलग।